हेलो दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं कि फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में जाइए, उसके बाद सेटिंग को ऑन कीजिए। सेटिंग को ऑन करने के बाद आपको जाना है साउंड वाले ऑप्शन पे। साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो देखिए यहाँ मोबाइल रिंगटोन का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर से आपको इस पर क्लिक करना है। कौन सा सिम में लगाना है आपको, 1 में लगाना है, 2 में लगाना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए जो भी आप साउंड डाउनलोड कीजिएगा यहाँ पे आ जाएगा सारा, ठीक है। यहाँ से पढ़ के आप जो भी लगाना है आप लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने ये वाला लगाया कर दिया, यहाँ से ये लग गया। अब कोई भी फ़ोन करेगा तो ये वाला रिंगटोन मेरा बजेगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।